धन्यवाद। धन्यवाद अध्यक्ष जी। मैं आपके माध्यम से प्रदेश के कुछ मुद्दों पर बात करना चाहूंगा। पिछले दिनों सिरसा जिला के नारायणगढ़ गांव के अंदर 4 किसान एक टैंक पे चढ़े और नीचे हजारों किसान धरने पे बैठे, और बैठने का कारण सिर्फ एक, जिस प्रधानमंत्री बीमा पॉलिसी को लेकर हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी और प्रधानमंत्री जी पूरी कैबिनेट जिसका प्रचार करती है और जिसके बलबूते पे ये कहती है कि हमने किसानों को एक नया विजन दिया है, एक उनके हकों के लिए, उनके गुजारे के लिए, उनकी फसलें खराब हो जाए उसके लिए हमने उनको राहत देने का काम किया है। परंतु जिस प्रकार की राहत की बात है, पिछले अगर 3-4 सालों से ही हम देखें तो बीमा की जो हालात है वो मैं आपको बताना चाहूंगा कि पिछले 7 सालों में 1,97,657 करोड़ प्रीमियम लिया गया किसानों से, और दिया गया है वो जो सरकारी आंकड़ा है 1,40,000 करोड़ के करीब, यानी 57,000 करोड़ रुपए बीमा कंपनियों के जेब के अंदर डाल दिया गया। और सरकार कहती है कि किसानों को बीमा करवाएं। उनका पूरा की पूरा एडवर्टाइजमेंट है वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर रही है। जिस प्रकार से आज किसानों को टैंकी पे चढ़ने के नौबत आ चुकी है, उनको घरों पे निकलकर वो कम से कम अगर चोपटा में देखोगे या उस इलाके में देखोगे, पूरे हरियाणा के अंदर देखोगे, सैकड़ों दिनों से 2022 के बीमे के लिए आज किसान तड़प रहा है, परंतु सरकार का कोई ध्यान नहीं है। मैं आपके माध्यम से ये सरकार को चाहूंगा कि इस पर जल्द से जल्द है वो कदम उठाए ताकि किसानों को उनका हक मिल सके। दूसरा, एक और जो मुद्दा कि बाढ़ का, ये फ्लड आई क्यों? हमने बार बार मुख्यमंत्री जी को कहा कि आप जो घग्गर पे है एक इस प्रकार की नीति बनाइए कि कहां से फ्लडी नहर निकाली जा सकती है। हमने सिरसा में, क्योंकि पंजाब से आता है सिरसा के अंदर सीधा पानी, और वहां के लिए हमने उनको एक रूपरेखा दी कि किस प्रकार से वहां पर है एक रंगा माइनर है वो निकाली जा सकती है, दूसरी माइनर्स निकाली जा सकती है। O2 झील की खुदाई चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के नेतृत्व में हुई, जिसकी जो एक फेज में हुआ, अभी 2 फेज पड़े हैं, वो किया जाए, परंतु उस पर मुख्यमंत्री जी का कोई ध्यान नहीं था। और जिसका रिजल्ट ये निकला कि आज वहां पर चाहे रानिया हल्का हो, चाहे एलनाबाद हल्का हो, कानावाली हल्का हो, उसको बाढ़ की जो स्थिति है उससे उसके सामने आई। ये सब सारा है ये सरकार की कमियों के कारण हुआ। मैं अध्यक्ष जी आपके माध्यम से ये कहना चाहूंगा। धन्यवाद। धन्यवाद। बाकी आप लिख के दे सकते हैं। श्री अभय सिंह यादव जी।